तो गाइस ये लड़का हर दिन कमाल कमाल की फल फ्रूट की मदद से आइसक्रीम बना के अपने सारे दोस्तों को हैरान करके रख देता है। मगर दोस्तों आज ये लड़का मैंगो की मदद से आइसक्रीम बनाने वाला है। अंकल आज क्या बनाने वाले हो? बहुत मस्त लग रहा है। ये क्या चीज है, जल्दी बताओ मुझे। अरे बच्चों आज हम बनाने वाले मैंगो से आइसक्रीम। जल्दी से आओ मेरे पास, अपने दोस्तों को बुला के लाओ, अपने मम्मा पापा को बुला के लाओ, आइसक्रीम खाओ आके। मगर अंकल इंडिया वाले वीडियो देखते हैं ना तो लाइक करते ना तो सब्सक्राइब करते। तो बच्चों ये बात है, मेरे इंडिया में बहुत दोस्त हैं। दोस्तों वीडियो देख रहे हो इंडिया वाले तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो है। अपनी इंडिया के लिए एक प्यारा सा कमेंट कर दो। ये लो बच्चों आइसक्रीम बनके तैयार हो चुकी है, खाओ जाके अपने घर पर।